हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर एसी टेक चैनल। आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग कैसे फिक्स कर सकते हो लो कॉल के वॉल्यूम को। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को आ जाना है सेटिंग्स के अंदर, और सेटिंग्स के अंदर आने के बाद आप लोगों को एक्सेसिबिलिटी के अंदर आना है। एक्सेसिबिलिटी के अंदर आने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आप लोगों को मिल रहा ऑप्शन ऑडियो एंड विजुअल का। सिंपल आप लोगों को इसके अंदर आना है और इसके अंदर आने के बाद आपको फ़ोन नॉइज़ कैंसिलेशन को भी इनेबल कर देना है। एंड देन आप लोगों को हेडफोन नोटिफिकेशन को भी इनेबल कर देना है। एंड देन आप लोगों को बैलेंस के ऊपर आना है और ये आप लोगों को 0 पे कर देना है सेट। ठीक है दोस्तों। देन यहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन शो हो रहा होगा बैकग्राउंड नॉइज़ का। सिंपल आप लोग इसको इनेबल कर दीजिए अगर आप लोगों का करने का दिल चाह रहा हो। देन आप लोगों को यहाँ से बैक कर लेना है। बैक करने के बाद आप लोगों को आना है जनरल के अंदर। जनरल में आने के बाद सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन मिला होगा। आपको अपने आईफोन का सॉफ्टवेयर अपडेट लाजमी कर लेना है। एंड देन अभी भी अगर आप लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई तो आप लोग सिंपल आउट ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन के ऊपर एंड रीसेट आईफोन के ऊपर आओ और ऑल सेटिंग्स के ऊपर आप लोगों को रीसेट कर देना है। आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। प्लीज़ डू सब्सक्राइब माई चैनल फॉर मोर वीडियोज़।